क्या तुमने कभी सोचा कि हमें हिचकी क्यों आती है? मतलब हमें तो बचपन से यही बताया गया है कि जब कोई हमें याद करता है तो हमें हिचकी आती है, पर इसका असली कारण क्या है ये मैं बताती हूँ। देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायाफ्राम नाम की मसल होती है। तो अब ये डायाफ्राम ऊपर नीचे होता रहता है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लंग्स को जगह मिल पाए अपने अंदर हवा भरने के लिए। पर होता क्या है कि जब हम जल्दी जल्दी खाना खा लेते हैं या फिर इतना खाना ठूस लेते हैं कि पेट में जगह ही नहीं बचती, तब हमारा पेट फूल जाता है और इसके फूलने की वजह से डायाफ्राम को जगह नहीं मिल पाती ऊपर नीचे होने के लिए। तो डायाफ्राम अजीब तरीके से काम करने लगता है, जिससे लंग्स भी अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाते और इसकी वजह से गले में मौजूद एक मसल जो सांस लेते और छोड़ते वक्त खुलती बंद होती रहती है, उसको भी दौरे पड़ने लग जाते हैं और इसी की वजह से हमें हिचकी आती है।